अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे और अच्छे अच्छे काम में मसरूफ़ होंगे। मैं हूं अफसर गुल RIR फार्मिंग से। तो आज जो है मैं अपने चिक्स को सेकंड टाइम NDIB वैक्सीन कराने जा रहा हूं। तो कोशिश थी कि मैं ये तरीका आपसे शेयर करूं जो मैं आपसे शेयर करूं। तो उससे पहले समझना चाहिए कि वैक्सीनेशन होती कैसे, वैक्सीन क्या होती है। वैक्सीन दरअसल एक बॉडी के अंदर जो है इम्यूनिटी पावर होती है उसको मुतहर्रिक करने के लिए की जाती है, और वैक्सीन जो है वो उसी बीमारी के सेल से बनाई जाती है, लेकिन वो डीएक्टिवेट करके उसे बदन में डाला जाता है। और फिर वो जैसी वैक्सीन की जाती है उस बॉडी के अंदर, तो बॉडी के अंदर जो इम्यूनिटी पावर होती है, जो डिफेंस सिस्टम होता है बॉडी का, वो फ़ौरन एक्टिव होता है। वो उसको किल करने की कोशिश करता है। क्योंकि वो जो वैक्सीन होता है वो ऑलरेडी डेड होता है, तो हमारी इम्यूनिटी पावर जो बॉडी का होता है वो एक्टिव हो जाता है। एक्टिव हो जाता है तो बाहर से अगर कोई बैड पार्टिकल होता है, जैसा बैक्टीरिया है या वायरस है, तो फौरी तौर पर जो इम्यूनिटी पावर होती है वो उसे किल कर लेती है, उसे मारने में क्योंकि वो होती है। तो ये सारी चीज़ें हैं, वैक्सीन इसी मकसद के लिए की जाती है। और कोई भी जो फार्मर वैक्सीनेशन को मतलब उसकी अहमियत को जानता है, वो उस पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है, और वो ज़रूर अपने बर्ड्स वगैरह को अपने टाइम के मुताबिक जो है वो वैक्सीन करता रहता है। तो ये सेकंड टाइम मैं NDIB अपने चिक्स को कर रहा हूँ। ये लाइव वैक्सीन है, क्योंकि मेरे चिक्स बड़े हैं, तो इन्हें आँख में या चोंच पे ड्रॉप डालने के बजाय मैं उसे जो है ना लाइव पानी में डाल के करता हूँ। तो इंशाल्लाह मैं आपके एक तरीका जो है वो आपसे शेयर करता हूँ। इंशाल्लाह उम्मीद है आपको पसंद आए। चलिए दोस्तों, वक्त ज़ाय के बगैर जो तरीका है छोटा सा सिंपल सा, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। जी दोस्तों, तो मैं 1.5 लीटर की 2 बोतल पानी ले रहा हूँ ठंडा। तो ये वैक्सीन जो है ये ठंडी रखी जाती है, इसको ज़रा से भी मतलब गर्म नहीं होने देते हैं। तो मेरे बर्ड्स कम हैं, ये काफ़ी है उसके लिए तकरीबन 3 लीटर पानी। ये ठंडा पानी है और इसके अंदर भी थोड़ा बर्फ़ का टुकड़ा डाल देते हैं। अब तो ये कूलर में जो एक बर्फ़ का है वो भी हमने इसके अंदर डाल दिया, और ये वाइल अभी मैं निकाल रहा हूँ। इसको भी हम इस ठंडे पानी के अंदर डाल देते हैं, पर ठंडे पानी के अंदर ही इसको खोल लेते हैं, ताकि कोई भी ज़रा से भी उसको गर्म होने का हम वो चांस ना दें। जी खोल रहा हूँ मैं इसको। जी NDIB वैक्सीन है, ये सेकंड टाइम मैं इनको कर रहा हूँ। ये देखिए ठंडे पानी में मैंने इसको डाल दिया। अब थोड़ा सा दूध भी इसके अंदर मिला लेते हैं। ये कंपलसरी नहीं है दूध डालना, लेकिन फिर भी डाल देते हैं। थोड़ा सा प्रोटीन वगैरह होता है तो वो कवर रहता है उसका। ये बर्फ़ है, इसको ज़रा से भी हम गर्म नहीं होने देंगे। ये हम इसको वाइल खोल देते हैं, इसका सील खोल देते हैं, ढक्कन कहेंगे जो भी आप उससे कहें, और फिर इसको अच्छी तरह पानी में मिला के घोल लेते हैं इसको, और फिर इसको हम अप्लाई करेंगे। अभी इसको मिक्स करते हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा पानी डालें इसके अंदर। अभी हम इसको मिक्स कर रहे हैं, ये देखिए मिक्स कर रहे हैं। अब जो है हम इसको जो अप्लाई करने वाली बॉटल से ड्रिंक करें उसमें कर देते हैं। जी हम डाल देंगे, और इसको अभी भी इंशाल्लाह ये ठंडे रहेंगे। तकरीबन 3 घंटे जो है हम बर्ड्स के सामने इनको रखेंगे। और क्योंकि मैंने अपने बर्ड्स को तकरीबन 2.5-3 घंटे से प्यासा रखा हुआ है, तभी जब मैं अप्लाई करूँगा तो आप देख लेगा कि किस तरीके से वो इस पानी को पीते हैं और वो वैक्सीनेट हो जाएंगे इंशाल्लाह। जी अभी हम ऊपर आ रहे हैं। अब जहाँ मेरे बर्ड्स हैं छत के ऊपर, तो यहाँ अभी मैं उनको आप रखता हूँ, आप देखेंगे। जी हाँ, अब हम रख रहे हैं इसको। ये मेरे बर्ड्स हैं, और यहाँ पर मैं अभी इनको वो वैक्सीनेटेड पानी जो है मैं रख रहा हूँ इनके,
तकरीबन 2-2.5 घंटे से मैंने उनको प्यासा किया हुआ है और ठीक ठाक मतलब ये प्यासे हो गए होंगे। आप देखिए जनाब, बहुत सिंपल सा तरीका है सौदा से, ये मैंने उनके सामने रख दिया है, ये आप देख रहे हैं जनाब कैसे टूट पड़े हैं पानी के ऊपर। और ये पानी तकरीबन 2-2.5-3 घंटा उसके सामने रहेगा, फिर हटा देंगे। ठीक है दोस्तों, ये है सिंपल सा तरीका वैक्सीनेशन का है। NDI भी सेकेंड टाइम मैंने किया है इनको, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस पर कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे अपने बर्ड्स को सेहतमंद रखना है, इनकी इम्यूनिटी पावर को मैंने कंटिन्यू रखना है ताकि पावरफुल रहें और जब भी कोई बीमारी वगैरह हो उनका मुकाबले करने की इनके अंदर एबिलिटी हो। तो ठीक है जी दोस्तों, ये था जो वैक्सीनेशन का तरीका मैंने आपके साथ शेयर किया। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को दबाइए, और इंशाल्लाह ऐसे इन्फॉर्मेटिव अच्छी वीडियो शेयर करते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, थैंक्स अ लॉट, शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।